मॉर्निंग में आप जब वार्म वाटर ले लिया है, उसके बाद आप जब फ्रेश होके आ गए हो, सबसे पहले आपको लेना है उसके बाद L-ग्लूटामाइन, ठीक है। उसको हाफ ग्लास ऑफ वाटर में यानी कि 200 ml 150-200 ml में आपको ये मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए L-ग्लूटामाइन। L-ग्लूटामाइन आपके गट को रिपेयर करता है, जो गट लाइनिंग होती है उसको रिपेयर करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है दिन में 2 बार लेने के लिए। आज अभी मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक एंड देन फिर इवनिंग में, वो आपको मैं बता दूंगी कब लेना होगा।